जब आप सो रहे होते हैं तो आपके गले की मांसपेशियां इतनी शिथिल हो जाती है कि इससे आपकी वायुमार्ग संकरी हो जाती है। जब आप सांस अंदर और बाहर लेते हैं तो हवा आपके संकरे गले से नीचे जाने के लिए संघर्ष करती है। जब आपका शरीर हवा को नीचे धकेलता है तो यह आपके गले में शिथिल ऊतकों को कंपन देता है। इससे परिचित खर्राटों की आवाज पैदा होती है। और जबकि यह हानिरहित हो सकता है, तीव्र खर्राटे ऑक्सीजन की कमी का संकेत हो सकते हैं।